बिना आदम फार्म की अनलोडिंग। माशाल्लाह भाई बेहतरीन बछड़ा है माशाल्लाह भाई। खोर पे ले जा, खोर पे ले जा। लाल साहबाल फुटबॉल भाई बेहतरीन बनाओ, चेक करिएगा इसका माशाल्लाह भाई। ये गाड़ी लगा बेटा। ये 3 जानवर उतर हैं, बाकी की और गाड़ियाँ खड़ी हैं लग रही हैं, तो वो ताला वहाँ वही दिखा रहे हैं माशाल्लाह। लाल चेक करें, प्रिंट चेक करें माशाल्लाह बेहतरीन। बिना आदम कैटल फार्म अनलोडिंग। ये 3 जानवर उतरे हैं, अभी गाड़ी लग रही है, फिर आपको दिखाते हैं। मोहम्मद जैन वालेकुम अस्सलाम। एक और ट्रक लग गया है। भाई कसीसी वही कसी से चबलो। इंशाल्लाह बिन आदम कैटल फार्म आज शाम ओपनिंग है इनकी 8-9 बजे। ब्लॉक 2 आज शाम ठीक 8 बजे इनकी ओपनिंग है माशाल्लाह से। बेहतरीन कलेक्शन इनकी दिखाएंगे आपको। लोडिंग भी 3 बछड़े उतरे हैं। ये ब्लॉक 4 है जैन भाई। ये जैन खान ये शायद ब्लॉक 4 है, सुरती की बैक साइड पे। सुरती कैटल फार्म है ना, उसकी बैक साइड पे ही। ये 3 जानवर लोड हो गए हैं, अभी ये और अनलोड हो रहे हैं। पीछे इनकी 2 गाड़ियाँ और लगी हुई हैं। अब पूरी अनलोडिंग दिखाएंगे माशाल्लाह से इनकी। बेटा लाल बछड़ा पहले खोल, लाल बछड़ा आगे कर, इसके पाँव आगे कर, पीछे से अक्ल दे बेटा। घुमा के उतार बछड़ा, घुमा के उतार, शाबाश। घुमा घुमा, हाँ शाबाश। ये पकड़ टायर आगे से, रस्सी पकड़ बस। माशाल्लाह लाल साहवाल बच्चे देखें बेहतरीन बनाओ।
माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, जायंट भाई जायंट, बेहतरीन। जी दैन भाई माशाल्लाह बेहतरीन माल है। जी मोहम्मद दैन भाई, मंडी मतलब बहुत माल बहुत स्लो स्लो आ रहा है, बहुत कम माल है। माशाल्लाह खूबसूरत बिछड़ा है, माशाल्लाह खूबसूरती चेक करो, प्रिंट देखें माशाल्लाह बेहतरीन। माशाल्लाह भाई माशाल्लाह। घुमा ले बेटा इसको, हाँ थोड़ा आगे ला। माशाल्लाह एक और लाल चल दे आराम से, प्यार से बेटा, शाबाश शाबाश शाबाश। आने जाने दे, आने जाने दे, शाबाश शाबाश। माशाल्लाह माशाल्लाह बेहतरीन भाई बेहतरीन। शाबाश, प्यार से बेटा, प्यार से घुमा, आगे जा आगे जा। माशाल्लाह एक और काला बिछड़ा। बस बस आराम से। मछली की लंबाई चेक करें, बेहतरीन। धन का एक और ट्रक लगा रहा है, मैं आपको दिखाते हैं जो माल लोड हुआ है। माल आपको अभी तक दिखाते हैं। भाई जैन भाई, मंडी में मौसम तो भाई धूप है हल्की हल्की। बेहतरीन प्रिंट चेक करें माशाल्लाह से। ये साइबल चेक करें माशाल्लाह, भरपूर भरपूर वज़न बनाओ में, बेहतरीन नाप झालर में। माशाल्लाह गुलाबी नाक में। और लाल बछड़ा बेहतरीन, जायंट भाई जायंट माशाल्लाह। और काला बछड़ा
ट्रक लग गया इनका एक और, दिखाते हैं आपको। वालेकुम अस्सलाम मोहम्मद अनस भाई। घुमा घुमा, शाबाश शाबाश। रस्सी खोल बेटा, नकेल वाली घुमा इसको। चेक करिएगा माशाल्लाह। नकेल ढीली कर, नकेल ढीली कर, पीछे नहीं आने देना बच्चा, पीछे नहीं आने देना। हाँ हाँ, इधर आ तू टायर। हाँ घूम घूम घूम, शाबाश घुमा। बस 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 बस, घुमा ले प्यार से, प्यार से बिल्कुल। माशाल्लाह नुखरा छड़ा। माशाल्लाह भाई माशाल्लाह, गुलाबी नाक नुखरा चेक करें माशाल्लाह। एक और क्रॉस उतरेगा। भाईजान सुरमा वाला की ओपनिंग आज होगी या कल होगी, उसका कुछ पता नहीं, मे भी शायद आज है। बेटा चल क्रॉस बछड़ा अबलग में। आराम से आराम से, बस बस बस, आजा आजा। हाँ हाँ, माशाल्लाह माशाल्लाह, अबलग चेक करें माशाल्लाह, भरपूर वजन बनाओ में बेहतरीन। गाड़ी चलाने की है। बोलो भी हाँ बोलो, भेज दें यार मंडी। माशाल्लाह बोलो बोलो, भेज दें। टिक्का बेटा उतार, फिर उसके बाद मौला जो टिक्के ले निकाल। सही है ज़ैन खालिद भाई, वालेकुम अस्सलाम। माशाल्लाह एक और नुखरा, सबसे बड़ा नुखरा जग्गा नाम है इसका, बेहतरीन हाइट चेक करिएगा इसकी माशाल्लाह, बेहतरीन हाइट। आराम से माशाल्लाह, आराम से आराम से, हाइट चेक करिएगा इसकी माशाल्लाह। इसको वहीं ऊपर घुमा लेना मौला जट को। माशाल्लाह जी। ज़ैन खालिद भाई मंडी के रेट अभी हाई हैं। ऊपर ही घुमा इसको। यार भाई बिनादम का सबसे बड़ा बछड़ा मौला जट, माशाल्लाह चेक करिए, बेहतरीन, मज़ा आएगा देख के आपको। बिनादम का सबसे बड़ा बछड़ा ये मौला जट। माशाल्लाह भाई माशाल्लाह, ओहो हार्ड भाई, बहुत हार्ड, बेहतरीन। खाते हैं तो आपको क्या हमारा लोड हुआ है।
माशाल्लाह भाई, सब एक से एक बढ़कर एक है, बेहतरीन कलेक्शन माशाल्लाह। बनाओ वज़न भरपूर भरपूर माशाल्लाह। गुलाबी नाग में क्रॉस, अबलग में माशाल्लाह भाई माशाल्लाह। और काला बछड़ा, जो नुखरा इनके, नुखरा चेक करें माशाल्लाह। माशाल्लाह गुलाबी नाक, ये सबसे बड़ा नुखरा इनका जग्गा नाम है इसका माशाल्लाह। हाइट चेक करें, लेवल हाइट माशाल्लाह। ये इनका सबसे बड़ा बछड़ा मौला जट माशाल्लाह भाई माशाल्लाह। जायंट भाई जायंट, देख रहा था पाँव में कितना चमक रहा था ये। माशाल्लाह। साइज चेक करें आप बस, बेहतरीन। जायंट भाई जायंट, बेहतरीन। आज शाम इनकी ओपनिंग है 8-9 बजे। सबके लिए ओपन है, पब्लिक के लिए भी आज 8-9 बजे ओपन हो जाएगा। सब भाई लोग आ सकते हैं। एक और ट्रक लग रहा है, आप उसकी लोडिंग दिखाते हैं। ये आखिरी ट्रक है। माशाल्लाह बेहतरीन कलेक्शन है। बिन आदम कैटल फार्म 2019। ये आखिरी ट्रक है। 4 जानवर हैं, दिखाएंगे आपको माशाल्लाह, बेहतरीन जानवर इसमें भी। एक और नुखरा देखें माशाल्लाह, भरपूर वज़न में। आराम से बैठ। माशाल्लाह भाई, भरपूर वज़न में माशाल्लाह। और बछड़ा इनका चीना, चॉकलेट चिप्स नाम है इसका, देखिएगा आप, इंशाल्लाह मज़ा आएगा देखकर। शुक्रिया अनस भाई, शुक्रिया अनस भाई। चॉकलेट चिप फ्रॉम बिन आदम कैटल फार्म।
ओहो, बेहतरीन चीना बछड़ा, बेहतरीन माशाल्लाह। हैंड भाई हैंड लेवल। माशाल्लाह बहुत बेहतरीन बछड़ा माशाल्लाह। ओ माशाल्लाह। आखिरी बछड़ा है इनका। और लाल चलो माशाल्लाह। बेहतरीन भाई बेहतरीन। मुँह देखिए माशाल्लाह। जैसे चॉकलेट चिप्स, बेहतरीन बछड़ा है माशाल्लाह। माशाल्लाह हाइट भी, कमर भी, कलर वलर सब में भरपूर है माशाल्लाह भाई बेहतरीन। इसी के साथ लाइव एंड करते हैं। बाकी इनकी इंशाल्लाह शाम में इनकी ओपनिंग है, इंशाल्लाह उसकी लाइव दिखाएंगे। बेहतरीन लाइव दिखाएंगे इंशाल्लाह आपको। हमारे साथ जुड़े रहिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।